ये है दुनिया का सबसे शांत हथियार, जो आवाज नहीं करता लेकिन सामने वाले की जान ले लेता है। पफरफिश का जहर। ये जहर साइनाइड से भी 1200 गुना ज्यादा खतरनाक होता है। इतना खतरनाक कि सिर्फ एक मछली का जहर 30 लोगों को मार सकता है। और हैरानी की बात, जापान में इसे लोग बड़े शौक से खाते हैं। फुगु नाम की ये डिश सिर्फ स्पेशल शेफ ही बना सकते हैं, क्योंकि जरा सी गलती मतलब सीधे स्वर्ग यात्रा। तो अगली बार मछली खाओ, सोच समझ के खाना, क्योंकि कुछ मछलियां सीधा जहर परोसती हैं।